दोस्तों इस मेक नी जड़ी है ना ये वॉशिंग मशीन है जिसकी लॉन्ड्री आखने ते इसने दो जरा न कार्बन होने न मोटर विच फिक्स होए जेड़े के इन्हां दी कंडीशन तुस तक्की सकने हो कि जड़ा न इस तरह नहीं कंडीशन हो गई है जिसकी वजह नाल वॉशिंग मशीन पूरी तरह चली नहीं सकनी। ये रिप्लेस करसा इत्थों तुसां की मोटर खोलनी पैसी। मोटर इस वक्त मैं जड़ा ना थोड़ी की जल्दी खोली छोड़ी है जड़ी कि यह मोटर है इसनी ए दो कार्बन जड़े न एक और एक इस साइड ना जड़ा ने कार्बन असां फिट किया इसते जड़ा कि ये नवे पे न। हुण इसना कम इयै रही है खाली है इधरों दो स्क्रू इसने एक ये स्क्रू है तो एक इस साइड पर है। ये दो स्क्रू जड़े न तुसां खोले खोली के नवे कार्बन जड़े न नवे कार्बन तुसां फिक्स करने उस तो बाद इस साइड ना भी एग्जैक्टली सेम है। ये तुसां ए स्क्रू जड़े न एक साइड इधर है तो एक साइड ए लगे है। ये खोली गया तो इन्हां की फिक्स करना। इस तो बाद जड़ा ना तुसां मोटर दोबारा वापस फिक्स करनी है लॉन्ड्री नाल। जगह है जिथे मोटर फिक्स हो सी ए दो एक तो यह चीज़ है इसने अंदर जासी तो इधरू ए दखे दो इसने बिहाइंड एंड पीछे जेड़े के उथे दो स्क्रू लग सन टोटल 4 स्क्रू लगने जेड़े के असा रिप्लेस कर सा। इसने चंद चीज़ां यूज होनी की है इस तरह नहीं ये भी यूज़ करी सकने तुसां स्क्रू ड्राइवर टाइप है और एक एलन की है जड़ी के तुसां खोलने वास्ते यूज़ करी सकने मोटर की जोड़ी के है। उस तो बाद तुसां कनेक्शन इसना करना है कनेक्शन तुसां इसना करना कि ए ऑलरेडी बने है इसना की इसकी तुसां क्लिप करना खाली इसने नाल इधर मोटर ने नाल है इसने नाल तुसां इसकी क्लिप करना इसने नाल तो इस तो बाद मोटर फिक्स हो जासी।